बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज मैं आपको ब्रास्फिन सिरप का मुकम्मल रिव्यू दूंगा जो हर किस्म की खुशक खांसी, बलगमी खांसी, ब्रोंकाइटिस, दमा के लिए बहुत ही मुफीद सिरप है। इसके फार्मूलेशन में आईवी लीव एक्सट्रैक्ट होता है। इसकी प्राइस की बात करें, एक पैक की कीमत 300 रुपये है। इसकी खुराक की बात करें, 2 चाय के चमचे दिन में 2 मरतबा खाना खाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके नुकसान की बात करें, आपको न्यूज़िया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया हो सकता है। कॉन्ट्राइंडिकेशन की बात करें, हाइपर सेंसिटिविटी वाले लोग, प्रेगनेंट खवातीन, ब्रेस्ट फ्री खवातीन और दिल के अमराज वाले फर्द इस सिरप को इस्तेमाल ना करें। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा यूट्यूब चैनल मेरी कोच इन्फो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।